कोडेन कफ सिरप तस्करी मामले में एसटीएफ की कार्रवाई तेज। वाराणसी के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के साथ ही अमित सिंह टाटा की गिरफ्तारी के बाद पूर्व सांसद धनंजय सिंह का नाम सामने आया है। टाटा धनंजय का करीबी माना जाता है और उसके पास से बरामद फॉर्च्यूनर कार का नंबर UP 65 FN 9777 भी धनंजय की इस्तेमाल की फ्लीट से जुड़ा है। इस मामले में धनंजय ने एक्स पर पोस्ट कर CBI जांच की मांग की है और कहा है कि राजनीतिक विरोधियों ने उन्हें फंसाने की कोशिश की, जबकि मामला वाराणसी से जुड़ा है। उन्होंने प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री से भी जांच कराने की अपील की ताकि दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई और झूठी खबरों पर विराम लगे।